करो। हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल। कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आप लोगों को थोड़ा सा शॉर्ट और अनइवन हेयर वाली ग्रोथ पे थ्रेडिंग बताने वाली हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर थ्रेडिंग की लेंथ आपको छोटी लगे तो आप उसको लंबा करके कैसे शेप दे सकते हैं। अगर आप बनाना चाहो तो ये सिर्फ इतने पे आएगी, लेकिन इसको मैं यहाँ तक शेप देने वाली हूँ। प्लस यहाँ से हेयर देखिए बिखरे हुए हैं, बट इसके अकॉर्डिंग मैं इसको शेप दूंगी। तो कैसे बनाना रहता है चलिए बताती हूँ। सबसे पहले टैल्कम पाउडर अच्छे से अप्लाई कर लें। सेंटर पार्ट्स का जो हेयर होता है ना, उसको कट कर लें। ये सबसे पहले प्रोसेस आपको कर लेना है। आप इस तरीके से पकड़ो, स्किन को खींचो, हाथ को पीछे रखते हुए इस तरीके से। हाँ, ये जो सेंटर पॉइंट्स है यहाँ पे आप उसको ग्रिप करने बोलेंगे। 5 से 7 फंदे लेने हैं थ्रेडिंग धागे में और ऐसा रखना है। अब देखिए यहाँ से हेयर निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे तो हेयर है ही नहीं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे हेयर की ग्रोथ नहीं है, तो स्टार्ट यहाँ से हेयर निकालूंगी मैं। अब ये साइड में जो हेयर दिख रहा है इसको छोड़ते हुए थोड़ा सा बनाएंगे आप, ताकि लेंथ मेंटेन रह सके। मेरे को नहीं लगता आज जा पाऊंगी, भूख भी लग गया मेरे को। छोड़िए। और इस तरीके से पहले शेप बना लें, फिर उसको एक बार चेक करें। अब देखिए लेंथ यहाँ तक दिख रही है, नीचे थोड़ा सा स्ट्रेच करो। स्ट्रेच करवा के यहाँ के हेयर को निकालें ताकि स्किन कटे नहीं। एक हाथ से ऐसा कर लो। छोड़ो। ये देखिए, आप दोनों में डिफरेंस देख सकते हैं। थिकनेस वाइज भी अच्छा दिख रहा है और लेंथ वाइज भी अच्छा लग रहा है। चलिए अभी इधर का भी बना लेते हैं। उधर से, हाँ राइट। यहाँ से धागा यहाँ तक रखेंगे, वी पॉइंट तक, जो पॉइंटेड एरिया होता है। तो यहाँ से यहाँ तक इस तरीके से निकालना है, और फिर ऐसा जैसे ये डाउन होता है तो उसी तरीके से डाउन करते हुए धागे की पोजीशन को चेंज करेंगे। ये देखिए इस तरीके से बन गया है। अब यहाँ पे कैसे करना होगा, देखिए पॉइंट से पॉइंट मिलाना है, यहाँ से यहाँ सीधा यूं। यहाँ पे ऐसे कर लो। हाँ, इधर आ जाओ। इस देखिए यहाँ तो ऐसे निकला है। अब यहाँ के लिए इस तरीके से धागे की पोजीशन आपको चेंज करनी होगी।
ऐसे करो, साथ ही फॉरहेड अच्छे से क्लीन कर देंगे। एक बार पकड़ो, थोड़ा सा ऊपर भी। और लास्ट में अप्लाई कर दें थोड़ा सा कूलिंग मसाज जेल।